धन्यवाद। स्टडी स्टार्ट कर। A very good morning and warm welcome to all of you present here with the blessings of Baba Mastnaji and our university chancellor Sri Baba Balaknath ji, that this is the fourth day of this 14 days e-refresher learning program, which is going more and more interesting and informative day by day. I feel so lucky and proud to be a part of this program. I thanks to whole management of the BMU for consecrating such a program that is need of hour. And I especially thanks to Dr. Satish Sharma, who give me opportunity to host this program. Thank you, sir. It is the second session of the today's program. In the morning, we had a session of redundant publication, duplicate and overlapping publications presented by Professor Dr. Rajat Gera, sir. Without taking so much time, now I proceed to the second session, that is about selective reporting and mispresentation of data, that will be presented by Dr. Hariom Sharma. I welcome you, sir. Before I over to Dr. Hariom Sharma, sir, I had like to introduce sir. Sir is associate professor in psychology at School of Humanities and Social Sciences, Sardar University, Greater Noida. Have for 17 years of academic experience, 25 research publications in various national and international journals. His research interests include experimental psychology, cognitive psychology, positive psychology, automotion, and human performance. Sir is a life member of Indian Science Congress Association and associate member of Indian Association of Clinical Psychology. Yeah. Now I over to Dr. Hariom Sharma, sir. Good morning. Thank you, Dikti ma'am. Thank you for describing the things. Yes, very good. Happy to see all of you. Thank you, sir. Very good morning to all the participants, senior dignitaries, teachers, students. This is a type of a gift if we think positive, because my work is there in positive psychology. Am I audible clearly? Somebody will give the feedback. My sound is coming very well. Hello? Yes, sir. Coming. Fine. So now we are just able to control the limitations of our distance. And online, we are available almost on the very short time period. And this is a particular positive aspect towards the corona time. So in this activity or this FDP, theme of the discussion is ethics. Ethical is a significant dimension of human life. Basically, when we talk about human life and quality of human life, certainly it is one of the dimension in aspect of ethics, good and bad, which make it concern to the human. Otherwise, we are also animal being. Believe me, in psychology, we accept it very much clearly that we all human beings are simply animal being first. And then we become social being, second. And then third, we become professional being when we qualify ourselves. Qualifying is not in the meaning of a school going type of degree or university degrees, qualifying any type of expertise to survive in this world, to contribute in this world. So in this manner, we become professional beings. And whenever there is an emergency, immediately we switch over to our basic animal being. You see, in case of flood, in case of any stressful situation, in case of any kind of emergency, survival instinct get activated. And our behavior, human behavior, is also being noted on the aspect of not on human beings, qualified human beings, rather animal beings. So this is the nature. So ethics in research is a very significant aspect to make it more meaningful. Let me share the slide, then we will be discussing in the available time. Thank you.
Zoom is visible to all of you. Slide is visible to all of you. Actually, we have to keep type of arrangement mute and all that to make the activity, to make the presentation a little bit in control. Otherwise, not visualizing your face, not listening your sound is just halfway of interaction. So we have certainly plus and minus are there. So I assume that you are able to see the screen. You see, today in this talk, we will be discussing that what is research. However, you have now well idea of the research. It is not nothing new to you, because being the scholar, being the field in the science, certainly you are familiar with the research. But let's have a little bit of revision. And then what is the research ethics? And then we will be talking to our today's topic. There are many topics, there are many concerned dimensions of the research. For last 2-3 days, you are already discussing even on the ethics as well. So in this 1.5 hour, we will be talking about the selective reporting of our data and manipulation of data and its related causes, type of things we will be trying to find out. And then what may be the impact, straightforward impact, direct and indirect, many type of effects are there, but which are very, very relevant. And then who can control them? Who can minimize this type of things? Who can train us? And summarizing in that today's talk, this will be there. So if we talk about research, you see, there are many types of explanations for the research. Research is not a discovery. Research is having its characteristics in its name. That is re plus search. So it is a continuous, in the series type of activity. And it is not usual behavior, it is not usual activity, rather it is an intellectual activity. Means some cognition is involved, consciousness is involved. Individual has to have a particular level of understanding, reasoning ability, and good quality of mental abilities. For example, intelligence, problem solving, decision making. And then a person can get involved in the research type of activity. You see, in PhD, we are coming at the level of after qualifying the post-graduation. Moreover, this is the step has been popularized or kept in our sequence of academics. Sir, 1 minute. Sorry to interrupt you. Some of the participants are from Hindi background. Can you please use Hindi and as well as English, both languages? Okay, in between I will be using. Thank you so much. No problem. Because some of the technical words are there in English, otherwise Hindi in India, it is even more communicable for our, yes, you say, bhavana hai, jisko kehte hain bhavana hai, wo to Hindi mein hi jaati hai. Ji, so, our brain convert everything in our primary language. आप कोई भी language सीख ले, brain आपको मातृभाषा में convert करके देता है. This is the beauty of our this organ. And the speed of conversion is at millisecond, not in second. Somebody is able to give me the answer that how many milliseconds are there in 1 second? Any answer? Let's have a little bit interactive as well. क्या करेंगे आप? Mute तो unmute तो नहीं हो पाएंगे आप in between. You can write in chat box. We can have. Yes, happy to see many are giving. Lakhpat Singh from Library Science. Yes, very accurate. It's 1000 milliseconds, not 100, not anything else. 1000 milliseconds. You see, in 1 second there are 1000 milliseconds, and brain has been noted by the scholars of psychology, neuropsychology, and neurology, that it completes its functioning in 120 milliseconds. Maximum functioning, it is completing in within 120 milliseconds. Not in 400 or 300 type of, 120 milliseconds. That's why we are able to survive, communicate, understand the language and everything. So much fast processing is there. So this is the beauty of our organ, human brain.
That will be another time we will be discussing the physiology and all that. But today, this is the research aspect, and research is giving us the capacity to understand this world, this universe. Universe is very complex entity in this life in front of us, which is full of uncertainty. Through the research, through the science, maybe spiritual science, maybe our Indian science, maybe Western science, we are trying to make this uncertainty into, up to some extent, incertainty, so that we can survive. So can we can develop some level of confidence. So that is the purpose. So simply, we can say that research is an intellectual, honest, and responsible activity. One cannot be irresponsible in this one, because it is a time-consuming, effort-consuming, money-consuming activity. There are always three variables, whatever you perform: time, money, and efforts. So all are being consumed, and all are almost irreversible. Jo paisa kharch ho gaya, ho gaya. Jo time kharch ho gaya, nobody can return it. And the mental and physical effort of a person who is involved, jiski bhi mental or physical labor lagegi, wo bhi ek bar khatam ho gayi, consume or return. So this means all these are precious variable. We have to have very careful investment of all these variables. Research demands all these variables. Research mein ye sab kharcha hota hai. So this is very simple modern explanation of research. So with this aspect, with this characteristics of research, this means this is a very serious business. This is a very serious type of concern in your human life. Persons should be very seriously involved in this. Broadly, researchers are assumed as a scientist in any society. Jo research karte hain unko samaj scientist manta hai, vaigyanik. And ye bhi hai ki like doctors, jaise doctors medical field mein hai, scientist ko bhi usi tarike se mana jata hai ki scientist bhi jeevan ke bhale ke liye kaam karenge, sansar ke bhale ke liye kaam karenge. Betterment of human life, quality of human life will be improved, standard of human life will be improved day by day by the help of the work done by scientist, invention done by scientist, improvement done by scientist. So this is the gist of this research activity or research process. Many technical definitions are also being given by the authors, which you are studying in the book and many other presentations. But for the layman understanding and technical aspect, this slide is giving us the idea that it's a very responsible activity. Then you see, we come to the research ethics. Research ethics is, again, ethic word is also popular in our day-to-day life. Many times we use in our day-to-day life. Hum aksar apne dinacharya mein bhi ethics word bolte hain. Whereas life is full of paradox. Dwandh se bhari hui hai. Kabhi hum इस चीज को सही सोचते हैं, कभी दूसरी चीज को सही सोचते हैं, कॉन्फ्लिक्ट साथ भी है। बट इवन रिसर्च की जब हम बात करते हैं तो उसमें भी एथिक्स की डायमेंशन अटैच है. एथिक्स इज ए लाइन टाइप ऑफ बाउंड्री विच कंट्रोल अवर बिहेवियर, अवर थॉट्स टू रिमेन इन ए पर्टिकुलर साइड, आइदर बैड और द गुड. कुछ लोग संसार में हैं, उन्होंने बैड को अपना सही मान लिया है. ऑल द टाइम मिस्चीवियस एक्टिविटीज, हार्मफुल एक्टिविटीज, फॉर एग्जांपल टेररिज्म ग्रुप एंड ऑल दैट, उनसे पूछो तो वो अपना एथिक्स उसी को मानते हैं. वेयर एज इट इज नॉट द राइट इंटरप्रिटेशन. एथिक्स इज इस अंडरस्टैंडिंग और टाइप ऑफ अवर नॉलेज विच इज गिविंग अस द आइडिया ऑफ रॉन्ग एंड राइट, गुड एंड बैड. And for a meaningful life, quality life, when we talk about the standard of life, we have to promote the good one, the right one. Because bad one or the wrong one is consuming our cost without any meaningful results. So why we have to control, consume our cost? We have to reduce it. We have to minimize it. We have to promote the good things, right things. हमें सही चीजें तो करनी है संसार में, सही चीजों को आगे बढ़ाना है, ताकि हम जो प्रेजेंट जनरेशन है और जो फ्यूचर जनरेशन है सभी उसका फायदा उठाए. एंड दिस वर्ल्ड बिकम इवन मोर ब्यूटीफुल व्हाटएवर इट इज टुडे. जो आज हमें संसार मिला है वो इसीलिए मिल पाया है कि हमसे पहले वाली जनरेशन ने एथिकल काम किया है, एथिकल बिहेवियर किया है,
तभी आज हमारी जनरेशन, आज का संसार उनके सामने है। अगर उन्होंने अनएथिकल काम किया होता, अनएथिकल बिहेवियर किया होता, तो आज हमें जो संसार, जो हमें चीजें, जो हमें आविष्कार, जो हमें डेवलपमेंट मिल रहा है, वो ना मिला होता और हमारी लाइफ वैसी नहीं होती जैसी आज है। सो इट इज अ कंटिन्यूअस फिनोमिनन टू मेंटेन इट। इट रिक्वायर्स एटलीस्ट थ्री एलिमेंट: ऑब्जेक्टिविटी, इंटीग्रिटी एंड ऑनेस्टी। ऑब्जेक्टिविटी मीन्स ऑब्जर्वेशन बेस, डेटा बेस, एम्पेरिकल आस्पेक्ट। सो साइंस इज ऑलवेज ऑब्जेक्टिव। अपोजिट ऑफ दिस इज सब्जेक्टिविटी। सब्जेक्टिविटी मीन्स पर्सनल ओपिनियंस, ओपिनियन बेस। सो इन साइंस, इन रिसर्च, वी आर नॉट टॉकिंग ओपिनियन बेस, रादर वी आर टॉकिंग डेटा बेस। Some information we have to collect from the field, from the population, then we interpret. So objectivity must be maintained. Certainly you will be ethical. If you go by the opinion, by your own way of thought, by your own way of feeling, अपनी भावनाओं के हिसाब से आप चीजों को interpret करेंगे, सीखेंगे, तो वो ethical नहीं रह जाएगा। Research फिर वो bias हो जाएगी और आप गलती करेंगे। Integrity means to maintain the quality, to include the all relevant things, so as to maintain your field of knowledge. जिस भी फील्ड में आप एक्सपर्ट हैं, जिस भी सब्जेक्ट में आप रिसर्च कर रहे हैं, उसकी क्वालिटी, उसकी क्रेडिबिलिटी बनाए रखने के लिए इंटीग्रिटी यू हैव टू मेंटेन। ऑनेस्टी, ऑनेस्टी इज अगेन हमारी पुराने वही लिटरेचर में भी कहा है, ऑनेस्टी इज द की टू सक्सेस, हार्ड वर्क इज की टू सक्सेस, ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी। ऑनेस्टी इन द सेंस दैट यू शुड बी जेन्यून रादर देन एनी काइंड ऑफ मैनिपुलेशन। मिसचीवियस थिंग्स आर नॉट एक्सपेक्टेड। इफ यू कंटिन्यू विद दोज, देन सर्टेनली यू विल बी बिकमिंग अनएथिक। सो टू रिमेन द एथिक बाउंड्री एथिकल, यू हैव टू मेंटेन द honesty about your data, about your process, about your problem of title of the research, about your literature review, all the steps in the research, you have to maintain the honesty. Wherever you try to show the smartness, the shortcut, then you don't remain honest towards your topic, towards your research, and it becomes unethical. So by having this objectivity, integrity, honesty, we are able to maintain the reliability. Reliability means consistency, consistency of findings, which other can also replicate if they want to verify. Impartiality, we are not going to be partial, nothing kind of biasness. Hum seedhe genuine cheezein karte hain. So if we maintain these three above dimensions, certainly we are supposed to maintain these sub dimensions, open communications with our population, with our subject, with our scientific community. Whatever the platform is available for our research purpose, we have to make the communications rather than hiding the communication. चीजों को छुपाने से नहीं, चीजों को share करने से और ज्यादा idea जाते हैं, वो और ज्यादा meaningful हो जाती हैं, और ज्यादा useful हो जाती हैं. So your purpose is solved, your contribution is मल्टीफोल्ड। यू हैव टू, साइंस ज्यादा से ज्यादा कम्युनिकेशन मांगती है। सो टूडे यू आर इन ए बेटर पोजिशन। इंटरनेट और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जमाने में आप एक धरती के कोने पे बैठ के पूरे वर्ल्ड से बातें कर सकते हो, पूरे वर्ल्ड में हर आदमी के पास पहुंच सकते हो, आज नहीं तो कल। एम आई राइट? क्या कहते हैं, एम आई राइट? एनी कमेंट? You think about research में जब भी आप research करेंगे, thank you, research में जब भी आप research करेंगे तो कोई ना कोई आपको data collect करना पड़ेगा through your sample may be humans, animals or any other object in your laboratory etc. So जहाँ तक निर्जीव object की बात है, जो निर्जीव है, chemicals and all that है, उनके साथ हमें precautions रखना पड़ता है, उनका meaningful utilization रखना पड़ता है, प्रिकॉशंस रखना पड़ेगा। इफ वी ट्राई टू अवॉइड एक्सीडेंट्स एंड ट्राई टू मेंटेन द कंट्रोल ऑफ बजट एंड ऑल दैट,
इन केस ऑफ ह्यूमन एंड एनिमल सब्जेक्ट्स बिकॉज ये लिविंग बींग है देयर लाइफ इज वेरी प्रीसियस नॉट ओनली प्रीसियस इफ डैमेज इज देयर यू कैन नॉट रिकवर एक लाइफ अगर चली गई तो चली गई और हमेशा के लिए चली गई ऐसा नहीं कि एक लाइफ आज चली गई और कल वापिस आ जाएगी एक महीने बाद वापिस आ जाएगी बैड एक्सपीरियंस मेक ए स्टोर इन द माइंड तो किसी ह्यूमन सब्जेक्ट को ह्यूमिलेशन ना हो किसी ह्यूमन लाइफ का डिस्टर्बेंस ना हो तो आपको वो केयर करना पड़ेगा जस्ट फॉर योर एक्सपेरिमेंट जस्ट फॉर योर रिसर्च यू आर नॉट अलाउड टू डिस्टर्ब द ह्यूमन लाइफ ऑफ योर सब्जेक्ट ऑफ योर पार्टिसिपेंट्स डेट इज अ मेजर कंसर्न ये आपको मेंटेन करना पड़ेगा अभी एनिमल के बारे में भी हम क्योंकि एनिमल्स आर द पार्ट ऑफ दिस यूनिवर्स एनिमल्स हमें सर्विस दे रहे हैं एक्चुअल में हमसे पहले अपने जीवन पर टेस्टिंग करते हैं कराते हैं ठीक है वो इनोसेंट हैं ठीक है वो हमसे बातें नहीं कर सकते हमारी लैंग्वेज में बट अपनी लैंग्वेज में तो बातें करते ही हैं समझाते तो है ही हमें थोड़ा सा इंटेलिजेंट होना पड़ेगा उनके इमोशंस को उनके फीलिंग को और उनको भी बिना कष्ट पहुंचाए हम उनसे काम ले लें अपनी रिसर्च में अपना डेटा को वेरीफाई कर लें दैट इज कंसर्न हियर फॉर एवरी रिसर्चर दिस टाइप ऑफ फीलिंग मस्ट बी देयर यू हैव टू मेंटेन देन फेयरनेस ईमानदारी ऑनेस्टी की बात आ गई एक रिसर्च टीम में अगर चार रिसर्चर हैं तो सबका अपनी अपनी उनके काम के हिसाब से उनकी ऑथरशिप मिलनी चाहिए किसी का कोई आपने लिटरेचर रिव्यू में स्टडी यूज किया है तो उसका क्रेडिट उसको वहाँ देना पड़ेगा रेफरेंस लिस्ट में उसका नाम होना चाहिए प्रॉपर तरीका प्रॉपर फॉर्मेट में आपको फॉलो करना चाहिए सोर्स का इंडिकेशन देना चाहिए ईमानदारी से बिकॉज वो है तो वहाँ यूज करने के लिए लेकिन चोरी से नहीं अदरवाइज सिमिलर इंडेक्स बढ़ता है और प्लैगरिज्म के आप डिफॉल्टर बनते हैं एंड नाउएडेज प्लैगरिज्म की पेनल्टीज भी हैं आपका काम रिजेक्ट हो सकता है आपके प्रमोशंस रुक सकते हैं मैनी थिंग्स आर देयर सो रिसर्च एथिक्स की आज की डेट में ज्यादा इम्पोर्टेंस बढ़ गई है बिकॉज नाउ लीगल एस्पेक्ट इज ऑल्सो बींग अटैच्ड पहले बहुत पहले लीगल एस्पेक्ट नहीं था बट नाउ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट एंड लॉ ऑफ द लैंड ऑफ एनी ऑफ द कंट्री आर एक्टिवेटेड आप यहाँ बैठ के कोई जाने अनजाने चोरी करते हैं क्रेडिट नहीं देते एक्नॉलेज नहीं करते कॉपी राइट को ठीक से नहीं पढ़ते हैं तो धरती के किसी भी कोने में बैठ के आदमी आपको कोर्ट कचहरी में डाल सकता है इट हैज ऑलरेडी हैपन्ड विद मैनी पीपल उसमें छोटा बड़ा नहीं देखते हैं वो सीनियर जूनियर नहीं देखते हैं जब गलती हुई है तो गलती हुई है ये वैसे ही है बिल्कुल सड़क पे आप ये नहीं कह सकते कि मुझे तो गाड़ी अभी चलानी नहीं आती एक्सीडेंट हो गया तो हो गया आपको कंट्रोल करना ही पड़ेगा या तो आप पूरा परफेक्ट ट्रेनिंग के साथ आइए नहीं तो मत आइए सो इन रिसर्च Before entering to the global platform, you have to learn all these technical aspects. In many lectures nowadays, in online webinar, these all things are being delivered by the senior experts, senior teachers. साथ साथ आपके responsibility of the future research भी है. Future की research को continue करने के भी आज के जो scientists हैं उन्हीं का काम है. कुछ ऐसा आधार, कुछ ऐसा platform, कुछ ऐसा base. अपने डॉक्यूमेंटेशन के थ्रू उनको देना है सो दैट फ्यूचर की जनरेशन उसके आगे का सीज़न इसीलिए तो हम री प्लस सर्च कह रहे हैं रिसर्च जैसे आज हमें ढेर सारे आइडियाज पुरानी रिसर्च से पुराने पिछली रिसर्च से हमें बैकग्राउंड मिलता है हमें लिटरेचर के व्यू मिलता है हमें सपोर्ट मिलता है हाइपोथेसिस के लिए तो आपकी भी ड्यूटी है कि आप अपने टाइम में अपनी रिसर्च को आगे बढ़ाएं बिकॉज रिसर्च विल बी मूविंग फॉरवर्ड विद द टाइम लाइन 50 साल पुरानी रिसर्च आज आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो गई है तो रिसर्च टाइम के साथ साथ बढ़ती रहती है सो यू हैव टू मेंटेन ऑल दिस वन सो इस सारे रिसर्च प्रोसेस में ज़्यादा टेक्निकलिटी में जहाँ जाके हम अपने टॉपिक पे आते हैं तो हम देखते हैं देखिए यू सी कोई भी रिसर्च आप कंटिन्यू करते हैं आज की डेट में क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव डिजाइन लेते हुए देन यू डेवलप एक्शन प्लान एक्शन प्लान में कोई 7-8 स्टेप है सेलेक्टिंग द थीम देन नैरोइंग द प्रॉब्लम देन डिफाइनिंग इट स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम है ना बहुत बड़ा सा आइडिया लेते हैं फिर उसको नैरो डाउन करते हैं क्योंकि एक रिसर्चर एक टाइम में सब कुछ स्टडी नहीं कर सकता करेगा कोशिश तो गलती करेगा कॉस्ट बढ़ जाएगा टाइम खत्म हो जाएगा सो इट इज नॉट
you see permitted type of thing. So you have to narrow it. So आप empirical research करते हैं, action research करते हैं, laboratory research करते हैं by following different research techniques. एक से ज्यादा टेक्निक आज की डेट में हमारे पास प्रॉब्लम को स्टडी करने के लिए अवेलेबल है. बिकॉज नाउ रिसर्च मेथोलॉजी इज ए साइंटिफिक सब्जेक्ट. सो इस एम्पेरिकल रिसर्च की प्रॉब्लम और ऑब्जेक्टिव सब क्वेश्चंस बनाने के बाद आप उनका टेंटेटिव आंसर ढूंढते, टेंटेटिव एजम्पशंस जिसको हम हाइपोथेसिस कहते हैं. हाइपोथेसिस की ठीक है टाइप अलग अलग हो सकती है, नल हाइपोथेसिस, अल्टरनेट हाइपोथेसिस, स्टैटिस्टिकल हाइपोथेसिस. बाय द लैंग्वेज वी हैव मेनी टाइप, वो आपको रिसर्च मेथोलॉजी चैप्टर में कोर्स में पढ़ाया जाता है. सो दिस टेंटेटिव एजम्पशन अगेंस्ट द ईच योर सब क्वेश्चन और द रिसर्च प्रॉब्लम इज बिकमिंग द बेसिस ऑफ फर्दर जर्नी. आपको ये जो आपने टेंटेटिव आंसर बनाया है अपने सब क्वेश्चन का, सब ऑब्जेक्टिव का, इसको आपको टेस्ट करना होता है. यही रिसर्च है. टेस्ट करने के तरीके एक एक्शन और एम्पेरिकल रिसर्च में, एम्पेरिकल मीन्स डाटा बेस्ड रिसर्च, ऑब्जर्वेशन बेस्ड रिसर्च में यू हैव टू कलेक्ट द डाटा एंड देन दिस डाटा बिकम द इंफॉर्मेशन एंड आफ्टर एनालाइजिंग एंड इंटरप्रेटिंग इट बिकम द नॉलेज. सो दिस इज द जर्नी, डाटा टू इंफॉर्मेशन टू नॉलेज. सो बाय कलेक्टिंग द डाटा एज पर द डिजाइन ऑफ योर स्टडी, दैट इज ब्लूप्रिंट ऑफ योर स्टडी, you are supposed to test the tentative assumption or this hypothesis. Moreover, in statistical term at 0.05 or 0.01 level in social sciences. However, in medical science, neurology or space science, this level of significance is even more higher, 0.001 or 0.0, because of human life ki involvement hai. But in case of social sciences, moreover, we take the decision at 0.05. 0.05 means 95% और 0.01 means 99%. 100 में से 95 केस सही है बिकॉज ऑफ, और 95 पर इंडिपेंडेंट वेरिएबल का इम्पैक्ट है और 95% टाइम हाइपोथेसिस इज ओके लाइक दिस. सो या तो 95% या तो 99% पर हम डिक्लेरेशन करते हैं, डिसीजन लेते हैं दैट वेदर वी are in a position to accept the hypothesis or not accept the hypothesis. ज़्यादातर जैसे जैसे एडवांसमेंट हो रहा है तो रिसर्च की लैंग्वेज भी इम्प्रूवमेंट हो रही है. तो आज की डेट में हाइपोथेसिस रिजेक्ट नहीं लिखते हैं अपने डॉक्यूमेंट में, हम या तो एक्सेप्ट या तो नॉट एक्सेप्ट की टर्मोलॉजी यूज करते हैं. सो अपने कैलकुलेशन, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस थ्रू सम सॉफ्टवेयर SPSS और बहुत सारे आजकल आर, कोई काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर हैं अलग अलग फील्ड में, अलग अलग डिसिप्लिन में, या मैनुअली भी कर सकते हैं इफ़ यू आर हैविंग ए सफिशेंट टाइम एंड द फार्मूला कंट्रोल ऑन योर स्टैटिस्टिक बाय यूजिंग द कैलकुलेटर. बट मोर ओवर टू सेव द टाइम एंड इम्प्रूव द एक्यूरेसी, आज की डेट में हम लोग ज़्यादातर कंप्यूटर का SPSS प्रोग्राम और मैनी अदर पेड सॉफ्टवेयर अवेलेबल, उनके थ्रू डाटा को अरेंज करके एक्सेल फाइल वगैरह में फिर एनालिसिस करते हैं और देन 0.05 या 0.01 स्टैटिस्टिकल वैल्यू के बेस पर प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करते हुए एक्सेप्ट या नॉट एक्सेप्ट का डिसीजन लेते हैं. दिस इज द होल प्रोसेस ऑफ रिसर्च. तो ये डिसीजन लेना एक्सेप्ट और नॉट एक्सेप्ट ही हाइपोथेसिस टेस्टिंग है. मोर ओवर यू हैव टू सिंपली टेस्ट इट and then whatever the results are coming you have to communicate it to the community of scientists of your field. Or aajkal to interdisciplinary ka time hai, multidisciplinary, because within your same subject it is not much scope. To multidisciplinary platform pe jaake aapne jo research ki usko aap publish aur communicate karte hain, present karte hain, and then you document it for the future generation, for the future record. This is the final or the responsibility of a researcher. This is, you can say, the academic responsibility, ethical responsibility and technical responsibility. So अभी आगे हम बढ़ाएं उससे पहले एक मैं ये दो मिनट आपको देता हूँ, only 1.5 or 2 minutes
कि आपके पास जो भी आपका नोट पैड वगैरह है उस पर आप कोई अपनी 10 विशेज को नोट कर लें, जो आपके मन में 10 विश आते हैं वो नोट कर लें। 30 सेकंड्स लगेगा, मैं आपको एक मिनट देता हूँ, जल्दी कर लें थोड़ा। बी फास्ट, एनी 10 विशेज। मैं आपसे 10 विशेज नहीं पूछूंगा, मेरा उसमें कोई अभी आज कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि मेरे को उसमें इसमें लॉजिक समझाना है, द ह्यूमन नेचर। आई अज्यूम आई एम वेरी मच क्लियर ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू, नेट वगैरह ठीक काम कर रहा है तो? यस सर। गुड गुड गुड। बी फास्ट, चलो ठीक है, हो गया 10 विशेष। आज के डेट में हमारे पास बहुत सारी हैं, लेकिन यहाँ 10 काफी है। यू सी नाउ वट एवर आपने लिखा, नाउ यू नोटिस योर बिहेवियर। 10 विशेष निकालने में आप कितने सिलेक्टिव हुए, कितनी विशेष को आपने रिजेक्ट किया, फिल्टर किया। 10 विशेष लिखने के लिए सिर्फ 10 ही नहीं थे आपके पास, यू आर हैविंग मल्टीपल, और थोड़ा समय दे दें तो काफी सारी विशेज आएंगे। सो थॉट्स एंड विशेज एंड फीलिंग्स आर कंटिन्यूअस इन दिस सिस्टम, वी आर ए मेकअप ऑफ बायोलॉजिकल सिस्टम, बायोलॉजिकल प्लस साइकोलॉजिकल सिस्टम, सो दे आर कंप्लीमेंट्री टू ईच अदर। लगातार जिस दिन से पैदा हुए और जिस दिन तक इस धरती पर है, दिस एक्टिविटी विल बी गोइंग ऑन। So in this finalization of 10 bases, you have to put some conscious effort. And आप इसमें नोट करेंगे कि अगर मैं अभी पूछूं आपसे कि आपने कौन सी 10 bases नोट किए हैं, please communicate to the class or to the group just now, तो आपने उसी हिसाब से ये 10 bases यहाँ लिखाई हैं, वो bases इसमें फिल्टर कर दिया आपने, जो समाज में दिखाने लायक नहीं है, समाज उसको एक्सेप्ट नहीं करता या प्रेज नहीं करता। सो वी कम आउट अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स और द कल्चर और द एक्सेप्टेंस ऑफ द ग्रुप ऑफ पीपल और द सोसाइटी, पर्टिकुलर सोसाइटी। सो दिस नेचुरल टेंडेंसी गेटिंग स्ट्रॉन्गर एंड स्ट्रॉन्गर विद द ग्रोथ ऑफ अवर लाइफ, मेच्योरिटी ऑफ अवर लाइफ। जब हम बचपन में थे तब तो कोई भी इच्छा, जब हम 3 साल के थे तो कोई भी इच्छा हो बोल ही देते थे, पर उसके बाद हमारा ईगो मैकेनिज्म, देन सुपर ईगो मैकेनिज्म इज बीइंग डेवलप्ड एज पर द साइकोलॉजिस्ट, एंड देन वी ट्राई टू बिहेव एज पर द रियलिटी, एज पर द मॉरलिटी, एंड देन वी आर एक्सेप्टेड एज ए नॉर्मल पर्सन, अदरवाइज वी कैन बी कैटेगराइज एज ए एबनॉर्मल पर्सन इफ वी बिहेव ऑन द बेसिस ऑफ Id impulses are not on reality based, they are pleasure based. जिस चीज में मुझे सुख मिलता है बस मैं तो वही जहां भी हूंगा कर दूंगा, बोल दूंगा, and which may be wrong, which may not be appropriate among the people in the society at the place. So ये filter करने की selective approach हमारी life में हर वक्त है. When it is, do you agree with this tendency of human behavior? Do you agree? So with this tendency we are surviving. अब ये tendency अगर सही जगह use हो रही है तब तो ठीक है, लेकिन हर जगह use हो रही है and irrelevant use हो रही है, then it is creating problem. So research के context में हम यहीं आ जाते हैं, वी फाइंड कि कुछ रिसर्चर, कुछ इन्वेस्टिगेटर्स, जो उनको हाइपोथेसिस टेस्ट करना था, जो उसका डिसीजन लेना था एक्सेप्टेड और नॉट एक्सेप्टेड ऑन द बेस ऑफ द रियल डेटा, वो उसको टेस्ट ना करके
दे स्टार्ट टू प्रूव इट. और इंडियन सिस्टम में तो हम यूजुअली बोलते भी हैं हाइपोथेसिस प्रूव करो, योर टेंटेटिव अजेंशन को प्रूव करो. अभी वहां प्रूव का मीनिंग ये नहीं है उसको हर हालत में सही करके दिखाना, प्रूव का मतलब वहां टेस्टिंग से ही है. सम ऑफ द ऑथर्स आर आल्सो राइटिंग द टर्मिनोलॉजी ऑफ प्रूव, प्रूविंग द हाइपोथेसिस. हम बोलचाल में प्रेजेंटेशन में भी स्कॉलर्स को भी कहते हैं कि आपके हाइपोथेसिस प्रूव हो गए. सो फॉल्टी और द लिटरेरी मीनिंग इज टेकन ऑफ प्रूव. और उस प्रूव करने के ही कंसर्न में मैनी ऑफ द स्कॉलर्स नोइंगली और अनोइंगली गेट इन्वॉल्व इन अनएथिकल प्रैक्टिसेस. अनएथिकल प्रैक्टिसेस क्या होंगी कि मैंने अगर नल हाइपोथेसिस बनाया है और उसे रिजेक्ट करना है क्योंकि अल्टरनेट हाइपोथेसिस क्यों मैं रखना चाहता हूं, तो नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करने के लिए आई विल बी मेकिंग सम बायसनेस. बायसनेस फिर बहुत जगह है, सैंपल ही वैसा सेलेक्ट करूं फाल्टी, किसी एक स्पेशल रीजन से ले लूं सैंपल, कोई डिजाइन वैसा ले लूं. लेकिन आज हम यहाँ डेटा की बात कर रहे हैं कि सब कुछ हो गया लेकिन डेटा जब आया तो डेटा में भी मैंने कुछ सेलेक्टिव अप्रोच फॉलो कर ली. डेटा में वो डेटा यूज किया, वो डेटा उठाया जो मेरे इंटेंशन को पूरा करता है, जो मैं प्रूव करना चाहता हूँ रादर देन टेस्ट. दिस इज द एस्पेक्ट. समबडी इज ट्राइंग टू मेक हैंड. यस प्लीज. हाँ जी मीनाक्षी, यू वांट टू से समथिंग? यस प्लीज. प्रगति पीएचडी सीएससी कंप्यूटर साइंस वाले, कंप्यूटर साइंस इन एवरी डोमेन वी आर टॉकिंग हियर, इट इज नॉट ओनली सोशल साइंस और लाइक दैट. रिसर्च इज कंसर्न टू एवरी बिकॉज रिसर्च इज अ साइंटिफिक सब्जेक्ट एंड प्रोसीजर कंटेंट और फाइंडिंग आपकी अलग अलग हो सकती है, बट टेक्निकल इट इज लाइक ए मैथमेटिक्स सब्जेक्ट. जो आज आप यहाँ सुन रहे हैं पढ़ रहे हैं वो आप संसार के किसी कोने में जाएं वही सेम है. That is why your competition is also to each and every researcher in this globe. आप जो स्टेटमेंट लिखते हैं, अपनी भाषा लिखते हैं, अपना थीसिस तैयार करते हैं, इसीलिए उसको पूरे वर्ल्ड करके देखा जाता है. बिकॉज इट इज ए वर्ल्ड डॉक्यूमेंट, इट इज फॉर वर्ल्ड पॉपुलेशन. यू आर कंट्रीब्यूटिंग टू द ग्लोब, सो यू आर नॉट कंट्रीब्यूटिंग टू योर डिस्ट्रिक्ट, टू योर कम्युनिटी, टू योर सोसाइटी. नाउ यू आर ए ग्लोबल सिटीजन. सो दिस एस्पेक्ट knowingly or unknowingly, unknowingly तो तब हो सकता है जब हमारी ट्रेनिंग ना हुई हो, इस तरह के वेबिनार ना हुए हो, हमारे को अवेयर नहीं है, हमें पता ही नहीं है, कॉन्शियसली नहीं. therefore there may be problem that we manipulate or we ignore some kind of data. और knowingly करते हैं then we are smart enough. उसके कारण अभी आगे स्लाइड में उसके कारण आएंगे, व्हाट आर द कॉजेस व्हाई वी ट्राई टू बिकम स्मार्ट और वी व्हाई वी गेट इन्वॉल्वड इन दिस टाइप ऑफ अनएथिकल प्रैक्टिसेस. सो दिस बायसनेस इन रिपोर्टिंग ऑफ रिसर्च फाइंडिंग्स ऑन द कंसर्न डेटा इज अगेन टेक्निकली नोन एज, जो अगली स्लाइड में आपको बताया है, सिलेक्टिव रिपोर्टिंग. That the actual reporting is not happening. The all the data which you get from your respondents or from your field or from your experiment, you are not analyzing and interpreting. Rather, you select a particular type of data in favor of your proving the hypothesis. जो आपको चाहिए आपने उस तरीके का ले लिया. And here that wrong. यही सबसे बड़ी गलती रिसर्चर के थ्रू होती है. बिकॉज आई हैड रिसर्च सीरियस बिजनेस, रिसर्च रेस्पॉन्सिबल एक्टिविटी, इंडिविजुअल एक्टिविटी. सो ओनली यूजिंग द डेटा विच कैन बी ऑफ योर इंटरेस्ट, ऑफ योर थीसिस, एंड इग्नोरिंग अदर वन विच इज नॉट सपोर्टिंग, विच इज गोइंग अगेंस्ट योर एजेंशन. Knowingly, if you are doing, or because of the lack of training, if you are doing, suddenly you are a party to the selective reporting.
So this inaccurate report may be happen in any of the discipline. You see, इसके होने के कई तरीके हो सकते हैं. Many types, many things are possible here. प्रगति आप कुछ कहें, your hand is raised. You can write in chat box. Pragati from CSC. Pragati ma'am. Screen पे मुझे दिखाई दे रहा है something you want to say. I think sir, it's by mistake. Okay. So you see, हमारा जब हम डाटा कलेक्ट करते हैं तो जरूरी नहीं कि 100% डाटा हमें मिल जाए. कुछ मिस्टेक भी हो सकती है. रेस्पोंडेंट जो आपके कस्टमर हैं, कंज्यूमर हैं, जो भी आपके पार्टी हैं, जो आपको पार्टिसिपेट कर रहे हैं, पार्टिसिपेंट हैं, उनसे भी कोई डाटा छूट सकता है, रह सकता है, ठीक से ना भरा हो, कुछ ना करो. तो वहाँ हम अपने हिसाब से डाटा थोड़ा भर लेते हैं ऑन द बेसिस ऑफ एवरेज और द मीडियन एटसेट्रा एटसेट्रा. कई फार्मूले उसमें हैं. अब उसमें अपने मतलब से भरना, अपने फेवर का डाटा भरना, इट इज रॉन्ग प्रैक्टिस. बिकॉज यहाँ आप डाटा की नेचर चेंज कर रहे हैं. यहाँ आप अपने फेवर में सोच रहे हैं. वेयर एज इट इज रिकमेंडेड दैट ए रिसर्चर शुड बी न्यूट्रल पार्टी. न्यूट्रल पार्टी, जैसे मैं एक पेपर पढ़ा था जेंडर ऑफ साइकोलॉजी ऑफ जेंडर. Male and female are complementary to each other in our society. But for the last many time, it has been not explained properly. And the notion of gender is strongly confirmed in the society. So, अब वहाँ क्या होता है? हमारे पास बहुत अच्छी रिसर्च भी नहीं है साइकोलॉजी ऑफ जेंडर पे, या जेंडर की कोई भी किसी भी फील्ड में आप जेंडर की बात करें. बिकॉज जो रिसर्च करने वाले हैं वो भी लेडीज और जेंट्स हैं. तो जब जेंट्स रिसर्च करते हैं तो वो जेंट्स ओरिएंटेड फाइंडिंग कलर कर देते हैं फेवर टू द मस्कुलिनिटी ऑटोमेटिकली, बिकॉज दे फेल टू रिमेन द न्यूट्रल वन. और लेडीज रिसर्च साइंटिस्ट होती हैं तो ऐसा नोट किया गया है, फाइंडिंग में मिला है, दैट दे आल्सो कलर द फाइंडिंग्स टुवर्ड्स द फेमिनिटी, जबकि रहना चाहिए न्यूट्रल. So this should be a training, this should be a part of our learning in the research, that we have to be neutral party in making the ethical aspect of the research. So kind of missing data should be maintained very carefully and as per the nature of the other data given by your subjects, your experiment, not as per your wish. Not as per your intentions. Otherwise, certainly your finding will be not accurate finding, rather misleading findings. So here again, results from scientific research are deliberately, not fully or accurately reported in the selective reporting. So selective reporting can be explained, can be identified in the aspect of कि हम deliberately or because of our poor faulty training. If we are not reporting our data in complete sense or in accurate sense, certainly machine में, computer में आप कुछ SPSS में, Excel में कुछ data आप surrender करेंगे, कुछ डालेंगे और वो तो फिर plus minus formula लगा के कुछ ना कुछ तो आपको देगा ही. That is not a problem, but that is not meaningful. That output is not meaningful. That is not concern. और इतना ही होता तो बात भी हो जाती, वो ही finding और लोगों के बीच में जाएगा. So that will be confusing, that will be misleading, and misleading, confusing things are costly to the human life, human survival. So ये human tendency, जैसे अभी मैंने 10-20 बताया आपको लिखने के लिए, तो 10-20 लिखने में और बताने में आपने वो सारी 20 suppress कर दी जो negative nature की थी, जो आप समाज को नहीं बताना चाहते, जबकि थी वो 20 तो थी, लेकिन आपने उनको फिल्टर कर दिया. सो विश में तो चलो ठीक है, वी हैव अवर सर्किल, पर्सनल सर्किल, सोशल सर्किल, प्रोफेशनल सर्किल, जहां जैसा सर्किल होता है उस हिसाब से अपनी विश हम शेयर करते चले जाते हैं. बट इन केस ऑफ रिसर्च
we have to depend on data. So data originality, data actuality should be the responsibility of a good researcher. Otherwise, you are entering in unethical aspect of your conduction of research, which is not promoted, which is not highlighted. And today, let me inform, because of the information technology development, software development, computerization of things in the research as well, आज की डेट में आपको पकड़ने का भी तरीका बनाया जा रहा है, जैसे प्लैगरिज्म को पकड़ने का तरीका बनाया, कॉमन प्लेटफॉर्म बनाया गया है turnitin.com और मैनी अदर वेबसाइट्स आर देयर, उर्कुंड इज देयर, आई थिंक मैनी ऑफ यू आर फेमिलियर, कुछ लोगों ने अपना अकाउंट भी बनाया होगा. सो दीज टेक्निकल developments or the advancements are now making it feasible to analyze or to catch up the persons. But in case of data, still we are waiting. Things are not possible to catch so easily. That will be coming in the next slide. So, यहाँ एक example हम लेते हैं, real life example. COVID-19 बहुत काफी popular चल रहा है पिछले एक साल से. हमारा 80% 90% family में, office में COVID-19 पे डिस्कशन जाता है. हर वक्त दिमाग के किसी कोने में कोरोना भाई साहब बैठे रहते हैं. सो क्योंकि फैमिली कंसर्न है, क्योंकि अभी बहुत नया नया है, क्योंकि अभी कंट्रोल में नहीं आया है. तो ये मैंने लिखा है स्क्रीन पे, आप पढ़ रहे हैं इसे, देखें और फिर जरा मुझे बताएं चैट के थ्रू कि आपके मन में क्या आया एज ए सिटीजन ऑफ द कंट्री, नॉट एज ए रिसर्चर, not as a scientist, not as a qualified person, simply as a citizen of the country. क्योंकि आप citizen भी तो है ना, जैसे मैंने कहा we all are animal being first, then we are human being, and then we are social being and professional being. तो आप simply human being पे आ जाइए. तो human being होते, क्योंकि majority तो human being है ना, जो हम सारे तो research कर नहीं रहे. 130 crore अगर हम हैं सारे, छोटे बड़े, ladies, gents, बूढ़े, जवान, सब मिला के, तो all are not researcher. However, वो एक दूसरा लेक्चर कहीं होगा, मौका मिलेगा तो कोई ना कोई कहीं ना कहीं कोई रिसर्च कर रहा है. दैट्स व्हाई वी आर हैविंग थ्योरेटिकल रिसर्च एंड अप्लाइड रिसर्च. किसान भी बहुत बड़ा रिसर्चर है, हमारी मॉम किचन बहुत बड़ी रिसर्चर है, क्योंकि वो नए नए कॉम्बिनेशन को एस्टेब्लिश करती है फॉर द बेटर रिजल्ट. सो हाँ, डेटा रिपोर्टिंग ऑन COVID-19 कोरोना जो गवर्नमेंट एजेंसीज कर रही हैं अलग अलग कंट्री में. सो अगर हम इंडियन कंट्रीज का एग्जाम्पल लें, then क्या आप सोचते हैं, what is the conclusion, what is your confidence level, क्या आता आपके मन में? हम ये डेटा की बात कर रहे हैं, जो पहले तो दो तरह के डेटा देने शुरू किए थे गवर्नमेंट ने, मीडिया ने, कि कितने केसेस हो गए और कितने सर्वाइव नहीं कर पाए, डिमाइसिस. काफी दिन तक तो वही डेटा चला. Ambiguity is there, yes, Jyoti Malhotra, very nice. Yes, चलो हम यहाँ political बात नहीं कर रहे हैं. Government ये वो, आप simply government की अपनी responsibilities हैं. Government को इतना बड़ा देश चलाना है, तो हमें यहाँ किसी के anti या pro होने की तो कोई नहीं. हम यहाँ technical और scientific बात कर रहे हैं. तो हमारा ये example इस tendency को समझने के लिए है, जो हम selective reporting की बात कर रहे हैं, कि ये जाने अनजाने हर जगह होती है. Everywhere it is there, not at in your laboratory. It is possible at every level. You see? So, पहले दो तरीके का डाटा आता था, फिर तीसरे तरीके का डाटा और दे दिया कि how many were able to recover. ताकि recover का डाटा ज्यादा बड़ा है, so we should not only concentrate on the demises data, which is developing the depression and anxiety and negative aspect, paradox, conflict, stress. So WHO and many research agencies promoted that we have to place on the screen three kind of data simultaneously. Kitne cases hue, kitne recover kar gaye,
और कितने सर्वाइव नहीं कर पाए बिकॉज ऑफ द पुअर इम्यूनिटी एटसेट्रा एटसेट्रा. सो लार्जर अमाउंट इज रिकवर जो हो गए उनकी है. सो वी आर डेवलपिंग ए गुड कॉन्फिडेंस. सो अब जो भी है जैसे भी है कोविड के मामले में एनीबडी वुड लाइक टू राइट एनीथिंग. सफर रिकवर मॉर्टेलिटी रेट हाउ मेनी केसेज रिकवर्ड स्टिल कमिंग सब्जेक्टिविटी इज देयर. ओके ओके माई कंसर्न हेयर इज कि हमने देखा मीडिया रिपोर्ट्स के थ्रू हालांकि उनकी सच्चाई कितनी है हम नहीं जानते उस चीज में लेकिन एज एन एग्जाम्पल वी कैन काउंट हेयर. एम आई पॉसिबल टू कंप्रीहेंड मेरी बात समझ आ रही है बिकॉज मैं मिक्स करके ही बोल रहा हूँ सम इंग्लिश सम हिंदी. साउथ इंडियन मस्ट बी देयर बिकॉज वी आर ए कंट्री ऑफ डाइवर्सिटी नॉट ओनली कल्चर लैंग्वेज इज ऑल्सो देयर. सो यू सी हमने ऑब्जर्व किया डेट गवर्नमेंट एजेंसीज वर रिपोर्टेड इन द मीडिया टू हैव द डेटा ओनली फ्रॉम द हॉस्पिटल्स. सेलेक्टेड हॉस्पिटल से सेलेक्टेड डेटा लेते थे जबकि बाहर फील्ड में दूसरे मीडिया चैनल्स में वो आपके सेरिमोनियल कब्रिस्तान वगैरह वहां से भी डाटा कलेक्ट करके कुछ अलग डाटा देते थे. सो पर्पजफुल्ली नोइंगली और अनोइंगली वी बिकम सेलेक्टिव बिकॉज अवर ऑब्जेक्टिव वी वांट टू गेट अचीव. गवर्नमेंट का भले ही वो पॉजिटिव ऑब्जेक्टिव रहा हो कि हम लिमिटेड डाटा दिखाएं लिमिटेड एस्पेक्ट में एक्सप्लेन करें सो दैट देयर शुड नॉट बी टू मच डिस्टर्बेंस टू मच एंजाइटी एंड डिप्रेशन अमंग द पॉपुलेशन. सो दे सेलेक्टेड पर्टिकुलर सोर्स ऑफ डाटा और उसमें भी फिर फिल्ट्रेशन कौन सा किस बीमारी के साथ है. जस्ट एक्सक्यूज मी जस्ट वन मिनट. हाँ जी यस प्लीज. सो दिस इज द रियल लाइफ प्रेजेंट रिसेंट एक्सपीरियंस इन अवर लाइफ दैट डेटा इज नॉट बीइंग रिपोर्टेड इन एक्चुअल मेनी टाइम एंड इट गिव अस द लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस एंड द क्रेडिबिलिटी रेशियो एज वेल. तो किसी कंट्री की क्रेडिबिलिटी आपकी माइंड में ज्यादा है कि वहां का डाटा होगा तो सही होगा और यहाँ का डाटा यहाँ की फाइंडिंग है तो ये शायद डाउटफुल है. लाइक दिस सो अवर लाइफ रेगुलेट ऑन द बेसिस ऑफ द इंफॉर्मेशन क्रेडिबिलिटी. कोरोना के केस में ये खूब हो रहा है. प्रॉब्लम इज हैपनिंग एंड वी आर ऑलवेज डाउटफुल. We are always anxious and anxiety free. So, if we deal with the original source of data, actual amount of data, then certainly we have more effort. We need to have more efforts to manage, to adjust. But our confidence level will be, our preparing will be genuine. Our life will be even more regulated. So this is one of the There are many such type of example. It is not only one. So if you take the consideration of causes, what are the causes for selective reporting? Then there may be many one. Some of the significant are that किसी आदमी का अपना एक personal agenda है, उसकी अपनी life अपना उसमें सोच रखा है कि मैंने तो काम ही ऐसे करना है, मैंने तो ये चीजों का pace ही ऐसे करना है. कुछ है अपने अपने धुन में चलने वाले लोग कुछ अपना पर्टिकुलर गोल लेके चल रहे हैं कि मैंने एक साल के अंदर 5 पेपर निकालने हैं लाइक दिस और समथिंग लाइक. उनकी जिंदगी का अपना कोई गोल हो सकता है बिकॉज देयर पर्सनैलिटी इज लाइक दैट. सो पर्सनल एजेंडा आल्सो सपोज टू बी करेक्टेड बाय ट्रेनिंग बाय डिस्कशन बाय ओपन कम्युनिकेशन. दूसरा एक लैक ऑफ नॉलेज भी हो सकता है जिसमें इनकम्पिटेंस है. स्कॉलर्स ट्रेंड नहीं हो पाए, दे आर नॉट नोइंग द डीलिंग ऑफ द डाटा, नॉर्मलाइजिंग द डाटा, कलेक्शन ऑफ द डाटा प्रॉपरली, डिजाइनिंग ऑफ द स्टडी, ऑल दीज स्टेप्स आर नॉट ट्रेंड प्रॉपरली.
इसीलिए रिसेंटली यूजीसी ने पीएचडी स्टार्ट करने से पहले द कोर्स लगा दिया है, क्रेडिट कोर्स। जितना पीछे सीख के इट्स ओके, ठीक है, पीएचडी में एंटर होने से पहले फिर से टेक्निकल, स्टैटिस्टिकल और टेक्निकल इंफॉर्मेशन को रिवर्स करें, एक एक लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस उसमें अचीव करें, सो दैट यू विल बी साउंड ऑन द टेक्निकल एस्पेक्ट। क्योंकि टूल्स के बिना, बिना नॉलेज के आप कुछ नहीं कर सकते। कर सकते तो सिर्फ एक्सीडेंट कर सकते, गलतियां कर सकते। तो इतना रेस्पॉन्सिबल इंटेलेक्चुअल, जो मैंने पहली स्लाइड में बताया, जॉब इतनी एक्टिविटी को हम एक्सीडेंट करने के लिए तो नहीं करेंगे ना। सो वी हैव टू हैव साउंड नॉलेज कॉम्पिटेंसी, सो दैट इस स्टेज पे, डाटा की स्टेज पे भी हम सेलेक्टिव रिपोर्टिंग से बचेंगे। अदरवाइज देर आर मेनी चांसेस दैट बिकॉज ऑफ नॉट कॉम्पिटेंसी पीपल सेलेक्ट पर्टिकुलर टाइप ऑफ सेट ऑफ डाटा एंड इग्नोर अदर वन। सो स्लोपी एनालिसिस मेथड्स means mixed type of, not concerned one, whatever is in your favor, you try to follow that analysis method. Whereas analysis of statistical or probability level is better to mention in advance at synopsis level. When you are preparing the proposal, you define that what kind of parametric or non-parametric statistic I will be utilizing, and then what level of confidence I will be following, 0.05 or 0.01. Many things are in advance because you have in your mind what type of, what nature of data I will be collecting, on the basis of which amount set of data I will be taking the decision about my hypothesis. Therefore, shortcut or alternative type of this and that analysis methods are also possible to make you culprit of self-selective reporting. खास फार्मूला लगा के दिखा दिया, जिसमें ज्यादा दिखाई दे रहा उसको हमने लगा दिया फार्मूला, उसमें रिजल्ट अच्छे आ गए और फिर हमने कहा कि ओ हमारा हाइपोथेसिस तो प्रूव हो गया, क्योंकि हम तो प्रूव करने के पीछे लगे ना। सो प्रूव का लिटरेरी मीनिंग हमने समझ लिया, दैट इज नॉट देयर। हमें तो टेस्ट करना है, बींग न्यूट्रल पार्टी, इंडिविजुअल ईगो, बिकॉज वी आर लिविंग बींग ह्यूमन बींग्स। रिसर्च साइंटिस्ट बन गए, थोड़ा ना कि हम एनिमल बींग नहीं रह गए, हम ह्यूमन बींग नहीं रहे, वो तो है ही ना। पहले ठीक से सोए नहीं है, ठीक से अपनी पर्सनैलिटी नहीं मेंटेन किए हैं, प्राउड फीलिंग है, ईगो के साथ, ईगो यहाँ लिटरेरी टर्म नहीं है, अदरवाइज इन साइकोलॉजी ईगो मींस ए टाइप ऑफ कंपोनेंट ऑफ द पर्सनैलिटी। सो कि मेरे को कोई फेल कैसे कह देगा, मैं गलती कैसे कर सकता हूँ, मेरे से तो गलती होती ही नहीं है, इसलिए मैं उसी डाटा को सिलेक्ट करूंगा जो जिस पे तालियां बजे, जिस पे वाह वाह हो। सो that is becoming the basis of selective reporting. Personal financial gain, कहीं से कुछ money मिलने के chance हैं कि मैं ऐसी वाली finding दिखा दूंगा तो मुझे यहाँ से कुछ benefit मिल जाएगा, पैसा मिल जाएगा, तो क्यों ना हमें particular उसी data को दिखाऊं जो benefit दे रहा है, जहाँ से grant मिल सकता है, जहाँ से कुछ पैसा धन मिल सकता है, because we all are there in the need of financial aspect. But ठीक से करें, genuine करें, meaningful करें, that is promoted, that is recommended. लेकिन लोग पैसे के लिए बहुत कुछ करते हैं, पैसे के लिए और भी तो दुनिया के सारे काम होते हैं। रिसर्च में भी ये चीज आ गई है, रिसर्च इज बीइंग ट्विस्टेड बिकॉज ऑफ फॉर द मनी। जैसे एडवर्टाइजमेंट में देखते हो ना, मनी के लिए वो जो कोई सीनियर सेलिब्रिटीज या कुछ होते हैं, वो किसी भी प्रोडक्ट की तारीफ करते हैं, जबकि एक्चुअल में आप ला के घर यूज करते हैं तो वो ऐसी तारीफ के लायक तो होता नहीं है, फिर आप कहते हो यार ये तो फालतू है। सो दूसरा है साइकेट्रिक, सन की भी कुछ लोग होते हैं साइकेट्रिक इलनेस की बात करूंगा, साइकोलॉजी एंगल से हैं, तो वो नॉर्मल लाइफ, नॉर्मल स्फीयर ऑफ ह्यूमन कंसर्न को नहीं कंसीडर कर पाते हैं, न्यूरोटिक, एटलीस्ट न्यूरोटिक स्टेज पे होते हैं, साइकोसिस तो नहीं होते, साइकोसिस तो और सीनियर एबनॉर्मलिटी हो गया, उनको तो साइकेट्रिक के पास ही ले जाना पड़ेगा, दे आर नॉट इन ए सिचुएशन टू कंट्रोल देयर बिहेवियर टू एडजस्ट इन द डे टू डे लाइफ। लेकिन जो न्यूरोसिस लेवल तक के लोग होते हैं, जो प्रॉपर एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं, लोग अपने ही नजरिए से चीजों को देखते हैं, दे आल्सो कैन डू मैनिपुलेशन और सम टाइप ऑफ सिलेक्शन ऑफ ए पर्टिकुलर डाटा सेट एंड इग्नोरिंग द अदर वन, क्योंकि वो एकदम नॉर्मल नहीं है, उनको भी
ऑब्जर्व करने की जरूरत है एंड इम्प्रूवमेंट लाने की जरूरत है, दैट इज कंसर्न। और भी देखिए डे टू डे लाइफ में हमें और भी आज की डेट में बहुत सारे कॉजेज मिलते हैं, जिसमें एक पब्लिकेशन प्रेशर आ गया आज की डेट में। सारी कंट्रीज में अब रेटिंग मेंटेन हो रही है, हमारे कंट्री में जैसे कई तरह की रेटिंग है, NRF है, NAC की रेटिंग है, मैनी अदर रेटिंग्स, तो ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिकेशंस की एक्सपेक्टेशन रहती है। एंड टू मेक मोर एंड मोर पब्लिकेशंस पीपल नीड द डाटा, सो डाटा को सेलेक्टिवली यहाँ से इतना इस वाले पेपर के लिए ले लिया, उतना उसके लिए ले लिया, एंड पेपर शुड बी एक्सेप्टेड इन एनी केस बाय द जर्नल। वो तभी होगा जब आप मीनिंगफुल डाटा दिखाएंगे, तो जो एक्चुअल डाटा आया था उसको आपने मैनिपुलेट करके उसमें से कुछ काटा, कुछ दिखा दिया, कुछ नहीं दिखाया, जो मीनिंगफुल था, जो आपको लगता था सही है ये एक्सेप्ट हो जाएगा जर्नल में, वो आपने दिखा दिया और बाकी को छोड़ दिया। सो इट ऑल्सो बिकम द बेसिस ऑफ सेलेक्टिव रिपोर्टिंग ऑफ योर डाटा। जॉब सिक्योरिटी प्रमोशंस आज की डेट में कंडीशन लग गई है दैट इन एकेडमिक यू विल बी सर्वाइविंग व्हेन यू विल बी हैविंग गुड क्वालिटी ऑफ रिसर्च एंड मोर नंबर ऑफ पब्लिकेशंस लाइक दिस। सो वो प्रेशर, वो प्रमोशन लेने का, जॉब को बचाए रखने के प्रेशर, डेटा इतना इजीली मिलता है तो इट रिक्वायर टाइम एंड एफर्ट्स एंड मनी एज वेल। सो इट आल्सो प्रोफेशनल इज आल्सो देयर अमंग कोलीग, अमंग साइंटिस्ट, एक साइंटिस्ट दूसरे साइंटिस्ट से आगे निकलना चाहता है, एक साइंटिस्ट दूसरे साइंटिस्ट आगे भी नहीं तो बराबर बना रहना चाहता है। सो फॉर दैट पर्पज सर्टेनली ऐसा ही डेटा लेंगे जो ज्यादा से ज्यादा पब्लिश होता रहे, जिसमें फेलियर के चांस कम हो, रिजेक्शन के चांस कम हो। नाउ इट देखो, मेरी दोनों तीनों बातों से आपको लग रहा होगा कि सम अदर पार्टी आर आल्सो इन्वॉल्व, कि जर्नल्स को या जो पब्लिश करते हैं उनका भी इसमें रोल हो गया, क्योंकि हम एक ऐसे संसार में रह रहे हैं जहाँ अच्छी चीजों को ही यस बोला जाता है, जो पॉजिटिव चीजें हैं उन्हीं को एक्सेप्ट किया जाता है, ये भी शायद स्लाइड में आएगा। सो अनदर पॉइंट इज लैक ऑफ पेनल्टीज, कि कोई सजा का प्रावधान अभी तक नहीं बना था, अब धीरे धीरे आ रहा है, जर्नलिज्म का आ गया है, ऐसे कोई पनिशमेंट, कोई पेनल्टी नहीं है इफ यू आर बीइंग कॉट विद द थिंग ऑफ योर डेटा नॉट गिविंग द ओरिजिनल एस्पेक्ट। हालांकि अभी कुछ जर्नल जो अच्छे जर्नल हैं, स्कोपस इंडेक्सिंग जर्नल्स हैं, एल्जवियर जर्नल हैं, दे आर सॉर्टिंग आउट दिस प्रॉब्लम बाय आस्किंग द ऑथर टू कीप द डाटा फॉर द रिप्रेजेंटेशन व्हेन एवर समबडी वांट टू सी योर डाटा। आपको वो डाटा, रॉ डाटा स्टॉक में रखना पड़ेगा, रेडी रखना पड़ेगा कि जब पब्लिकेशन पब्लिक में, ऑडियंस में जाएगा तो कोई रिसर्चर, कोई साइंटिस्ट आपके रे डाटा को देखना चाहता है तो देन यू हैव टू प्रेजेंट इट, यू हैव टू शेयर इट। इट इज नॉट योर पर्सनल प्रॉपर्टी नाउ, इट इज नाउ द ग्लोबल प्रॉपर्टी, साइंटिफिक प्रॉपर्टी। इस डाटा के बेस पे सारे संसार का काम चलेगा, इस डाटा के बेस पे सैकड़ों लोग डिसीजन लेंगे, लाइफ को रन करेंगे। सो दिस डाटा इज नाउ with the help of publisher is supposed to be publicized. इसका copy और इसका similarity का तो पहले ही हमने control कर लिया through the plagiarism. So it cannot be copied as it is. Then there will be penalty, then there will be punishment. Bad examples from the mentors are also there. Senior लोग ही, आपके जो गुरु लोग हैं, हम teacher लोग हैं, अगर हमारी training ठीक नहीं है, हम ठीक से काम नहीं कर रहे, तो certainly the follower will also follow the faulty patterns. Social learning की जिसमें बात आती है, जो बिना कहे बिना सिखाए लोग सीखते रहते हैं बाय इन देयर नेचुरल वे, वो भी चलता रहता है। आपके मेंटर ठीक से नहीं आपको बता रहे हैं, ठीक से खुद नहीं काम कर रहे हैं, तो सर्टेनली देयर आर चांस दैट यू विल बी गोइंग इन द अनएथिकल एस्पेक्ट ऑफ रिसर्च इन टर्म्स ऑफ द सेलेक्टिव रिपोर्टिंग ऑफ योर डेटा। इसकी कुछ टाइप्स भी बताइए, लैंग्वेज बायस हो सकता है, एनीथिंग यू वुड लाइक टू मेंशन अप टू हियर, anything is coming in your mind? Abhi class mein ya face to face hote to zarur thoda sa hum communication aata, because eye contact is a very best communication medium. Eye contact jo abhi tak hum bolte aaye the, ab corona time ne uski importance kam kar di hai. Rather we are multifold now. Lecture sunte sunte apne ghar ka kaam bhi kar lete hain aur bahut kuch kar sakte hain. So brain ke upar mental workload badh gaya,
एक टाइम में हम चार पांच एक्टिविटी कर रहे हैं. वी आर अटेंडिंग द लेक्चर, वी आर डूइंग अवर डेली रूटीन एज वेल एज मेनी अदर थिंग्स. सो मेंटल वर्कलोड, बट ब्रेन की कैपेसिटी है अभी बेचारा साथ देगा, अभी काम करेगा. यस, एनी अप टू हियर. There may be many other causes. These are some certain causes, very, very relevant causes I have mentioned just to make the concept clear in your mind. In our day-to-day life, every day we are experiencing such type of causes that when people report selectively, which is not recommended, language bias is there. What is it that the जो मेरी अपनी language से बाहर की research studies हैं हम उन सबको इग्नोर कर देते हैं. वेयर एज वी हैव टू कंसल्ट द अर्लियर रिसर्च, अर्लियर स्टडीज टू मेक अवर रिसर्च मीनिंगफुल. सो स्टडीज नॉट इन नेटिव लैंग्वेज आर इग्नोर्ड. सो वी रिपोर्ट ओनली दोज स्टडीज, दोज टाइप ऑफ डेटा विच आर देयर इन अवर ओन लैंग्वेज. सो ऑन द बेसिस ऑफ लैंग्वेज there may be such kind of biasness or reporting. Another is again the location bias, location of your article of your studies. Abhi aap scholar hai to aapke paas koi grant nahi hoti hai, koi monetary resource nahi hota hai, aur sometimes bahut acche journals ka subscription nahi hota hai institution mein. To hum kya karte hain, hum un tak jaate hi nahi, hum chhod dete hain. Whereas finding of those studies which are there on those journals jo hum khareed nahi paaye, they are also very, very important, very, very meaningful towards our understanding of that particular theme of your research problem. So whichever the studies are very difficult to find on internet or in your library, we ignore them simply. Hum to yahi rasta karte hain na ki chodo yaar jaane do. Then what happened, our reporting become the selective. Humne to unhi data ko report kiya hai jo humne, for example secondary data hai और या लिटरेचर रिव्यू में आपने कोई डाटा उठाया है, तो आपने वही डाटा लिया जो आपको इजीली मिल गया जहां तक आप पहुंच पाए. सो विद दिस कंडीशन, इसीलिए आप अपने प्रेजेंटेशन में कभी ये नहीं रिकमेंड किया जाता कि आप एक स्कॉलर ये बोले, कभी कोई पैनल मेंबर पूछते हैं कि व्हाई यू हैव सिलेक्टेड दिस सैंपल, तो आप फटाक से आंसर देते हैं कि क्योंकि मैं सर इनसे आसानी से डाटा कलेक्ट कर लेंगे. सो आसानी वर्ड इज नॉट सपोज टू बी देयर इन द रिसर्च. रिसर्च इज ए सीरियस बिजनेस, sincere activity, intellectual activity and responsible activities. इन दो तीन साल में आपको कठिन काम करना ही है, मेहनत करना ही है, जिम्मेवारी, क्योंकि आप पूरे संसार के लिए काम कर रहे हैं. आप अपनी प्रेजेंट जनरेशन और फ्यूचर जनरेशन के लिए कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, तो इट शुड बी वेरी वेरी सिग्निफिकेंट एंड मीनिंगफुल. इसमें आसानी नहीं ढूंढनी है, सिस्टमैटिक ढूंढना है. सो लोकेशन बेस on the basis of the available study we proceed on our research. We select only those type of data and information which are available to us easily. That is again becoming outcome reporting type of bias is there. Yahan bhi ye keh rahe hain ki hum unhi studies ko include karte hain jo hamare favor mein jaati hain. Hum unhi data ko lete hain which are very light, very greenery, which are not in our favor, which are not very hard to our problem, which are not matching to our problem, or which are not admiring our topic of research. Just 1 minute, hold on please. Yes, please. So outcome reporting bias is talking about the finding available in our literature review. So what kind of findings, what kind of studies we are having a tendency to select under the selective reporting, which are favoring our hypothesis, which are favoring our own objectives. And this type of selective aspect is making your research unethical, meaningless. So that is also concern here. We have to stop this tendency. We have to understand once we are discussing it.
पब्लिकेशन बायस. यू सी ऑल द पॉजिटिव फाइंडिंग्स जो मैंने बताया था. हम एक ऐसे संसार में रहते हैं जहाँ यस को एडमायर किया जाता है. आपने आपकी फैमिली ने कभी नहीं बताया, टीचर्स ने कभी नहीं बताया कि नो कहना भी उतना ही जरूरी है जितना यस. देयर शुड बी अ बैलेंस ऑफ यस एंड नो. हाँ कहना सबको अच्छा लगता है, हाँ सुनना सबको अच्छा लगता है, जबकि हाँ की क्वालिटी यस की क्वालिटी पुअर होती चली जाती है. वैसा ही यहाँ पे भी है. हियर आल्सो ऑल द पॉजिटिव फाइंडिंग्स आर इमीडिएटली एक्सेप्टेड, इमीडिएटली पब्लिश्ड. Nobody is criticizing. अरे सब अच्छा अच्छा very good. But what about the negative? Negative is also fine. But the established system is not processing it as equal as the positive findings. That is the limitation. तो researcher ने क्या सीख लिया, scientist ने क्या सीख लिया कि negative को hide करो, ignore करो, positive को ही इकट्ठा करो और positive को ही आगे बढ़ाओ. Such type of things are learned in the past time. So this publication bias is also making you unethical, and you become the selective in approach. You select a particular one rather than every concerned one. Then time lag bias is there from the time point. जो जिसमें ज्यादा time खर्चा होना, जिसमें बहुत ज्यादा time लगेगा, वो आप छोड़ देते हो, वो आप ignore कर देता scientist. जबकि जिसमें ज्यादा time लगा था वो भी तो काम की हो सकती है, उसमें भी तो फ्यूचर वर्ल्ड के लिए मीनिंगफुल चीजें आ सकती हैं. सो वी शुड नॉट इग्नोर. ठीक है, इस मौके पे नहीं करेंगे, बाद में करेंगे, प्रोजेक्ट लेके करेंगे. सिमिलरली साइटेशन बायस इज देयर. साइटेशन बायस इज टॉकिंग अबाउट कि जो स्टडीज औरों ने साइट कर रखी हैं, जो औरों ने रिकॉर्ड कर रखी हैं अपनी रिसर्च में दिखा रखी, आप वही लेते हो, नई स्टडीज नहीं ढूंढते हो. तो ये डाटा बार बार रिपोर्ट होता चला जा रहा है. So your research is becoming not very mature and quality research. Simply like this, there may be many other ways in which we become unethical and selective in our approach. हम selective reporting करते हैं. एक पहले आया था biased reporting for missing data. कोई data miss हुआ है time या फिर respondent से, आपके participant से, या आपके experiment में miss हो गया, तो आप उसकी बायस रिपोर्टिंग करते हो, अपने हिसाब से वो डाटा भर लेते हो. एंड नॉट रिपोर्टिंग ऑल रिलेवेंट डाटा. सारा डाटा जो दिखना चाहिए वहां ना दिखाते, पर्टिकुलर डाटा लेते हैं, नेगेटिव रिजल्ट्स को हाइड कर ले रहे हैं. फंडिंग एजेंसी जिसने स्पॉन्सर किया है उसकी इच्छा के हिसाब से डाटा दिखा देते हो, क्योंकि सबसे बड़ा रुपया वाली बात आती है, सबसे बड़ा जब धन तो सबको चाहिए सर्वाइवल के लिए. तो जो फंडिंग एजेंसी है अगर वही बायस है, उसका कोई पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव है, तो वो कहते हैं नहीं आप कुछ भी आए डाटा, लेकिन हमें फाइंडिंग इस तरीके से चाहिए, तो आप उसी तरीके से एग्री कर जाते हैं और अपनी फाइंडिंग दिखा देते हैं. सो यू ट्विस्ट द फाइंडिंग्स और इंटरप्रिटेशन बाय सेलेक्टिंग ए पर्टिकुलर सेट ऑफ डाटा एंड इग्नोरिंग सम एस्पेक्ट ऑफ योर डाटा फ्रॉम द कलेक्शन ऑफ response from the participant. Not preparing proper graph. Graph के साथ छेड़छाड़ करते हैं, pictorial presentation. Graph के अंदर twist करते हैं, जिससे के comprehension of the audience is getting changed. Picture के through हम जल्दी समझते हैं, लेकिन picture ही खराब कर दी गई हो, twist कर दी गई हो, तो हमारी assumption, हमारी understanding भी twist will be not original, genuine. Rather, it will be also taking the brain of decision लेना ना on the basis of visual data. Visual data is being distorted by the researcher. So graph हमें ठीक बनाने चाहिए, अच्छे से बनाने चाहिए. Small set of data for multiple publications. एक ही सेट के छोटे छोटे आपने टुकड़े कर लिए और फिर थोड़ी थोड़ी, जैसे टीवी मीडिया वाले आजकल करते हैं, एक पूरा बड़ा लेक्चर दिया उसमें से छोटी छोटी बातें निकाल लेते हैं, फिर उस पर चार दिन स्टोरी चलाते रहते हैं. सो साइंटिस्ट में भी ये आ गई है ज़्यादा नंबर पब्लिकेशन करने के लिए, कि वो थोड़े से डाटा सेट को मल्टीपल पब्लिकेशन के लिए यूज करते हैं. अभी ये क्लिप देखेंगे हम लोग, यहाँ एक क्लिप देखिए, कुछ बताना चाहते हैं थोड़ी देर के लिए. आई थिंक साउंड विल बी कमिंग टू यू. Yeah.
यस काव्या, साउंड इज नॉट कमिंग टू यू. ओके hope now it will come. Let's move on to selective reporting. And let's, in a way, talk about the elephant is there in the room. Selective reporting is important. And many people still ignore the issue. And it's one of the root cause of the current replicability crisis we are facing, not only in biomedical sciences, in the social sciences, but it's clear that it's also happening in other types of sciences. And this is, with some exaggeration, how it might work. We all know that positive results are wonderful. They're really wonderful. We love them. We love them so much that hardly any negative results are being published anymore. And why is that? It is because they bring us high impact publications and they get a lot of. Okay, I will be sharing the link of this video in the presentation slide, which will be shared by Institute to you after the presentation. Sound is not being shared. I have clicked from here sound, but it's not coming where. So this link I will be sharing with you. You can observe at the end also. This professor is also talking about these issues, that how the things go wrong by selective approach of our data, because scientist is also a human being. He is also having objectives, promotion and all that, ED, all these type of things, personality factors. And that's why, and the worldly things also appreciating the positive output. So people are interested to publish the positive things. Grants and rest of the money funding are also being given to the positive, moreover, not for the negative. Here I would like to refer one example. Thomas Edison, आपको याद है Thomas Edison कौन थे? Who was Thomas Edison? क्या किया उन्होंने? Anybody will write? Thomas Edison, dear friends, yes, yes, Manisha, you are very much right. He invented bulb. Let's say he invented bulb in 100 trials. For example, 100 trials. So what in the 100, this means last, in the last trial, he was able to develop that bulb. In the 99 trial, there was no bulb, but he keep on practice because bulb was not there in the first trial. But what he has done, he has documented all the 100 trials and mentioned that these 99 trials were not able to produce any kind of bulb. This means this formula is not there to produce the bulb. And in the last one, that is the 101, there is a bulb of this quality. If you want to improve this quality, then please don't waste your time, money, and energy in the earlier 99. Rather, go for the 101, something new formula, something new process. Otherwise, you will be losing your time. So the precious, costly efforts, time, and money has been saved by documenting, by reporting the negative one also.
अगर वो उन 99 को नहीं लिखते तो ढेर सारे लोग, ढेर सारी कंपनियां दोबारा से उन 99 को करने में अपना फिर से उतना ही टाइम और वो सब खर्च करते हैं, जबकि उससे कोई बल्ब नहीं आता, क्योंकि वो तो थॉमस एडिसन ने पहले ही देख लिया बनाते। सो दिस इज द अप्रोच दैट वी शुड हाईलाइट द नेगेटिव फाइंडिंग्स एज वेल, बिकॉज नेगेटिव फाइंडिंग्स आर ऑल्सो द फाइंडिंग्स फॉर दिस वर्ल्ड टू गेट कॉशियस, टू टेक प्रॉपर मेजर्स, टू मैनेज द लाइफ, टू मैनेज द सिचुएशंस, टू मैनेज द रिसोर्सेज, इट इज देयर। अभी मैंने यहाँ एक एग्जाम्पल लिखा है, रियल लाइफ एग्जाम्पल। अब थोड़ा दूसरा पार्ट हमारा मैनिपुलेशन का शुरू होगा, तो इसमें देखिए आप, ये पढ़ा आपने, हैव यू गॉन थ्रू, आप वॉशिंग मशीन लेने गए या कोई भी प्रोडक्ट लेने गए और वहाँ सेल्समैन ने शोरूम के अंदर आपको बहुत अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें बताई, सारी उस वॉशिंग मशीन की सारी 8-10 अच्छी अच्छी चीज़ें बता दी, और उसका कोई नेगेटिव पॉइंट है वो सब हाइड कर दिया, वो सब कुछ नहीं बताया, वो कह रहा है इस मशीन में तो कोई कमी ही नहीं है, सब कुछ बढ़िया है। और जब आप घर आए, मशीन को यूज किया फैमिली के अंदर, क्योंकि किसी भी चीज़ में पॉजिटिव और नेगेटिव तो होते ही हैं, तो पॉजिटिव ही रहेंगे लेकिन कभी वो नेगेटिव भी आएगा सामने। और जब नेगेटिव आपने फील किया, एक्सपीरियंस किया, तो आपके माइंड में क्या थॉट आते हैं, क्या विचार आते हैं, एनी आइडिया, एनीबडी विल राइट? ऐसा एक प्रोडक्ट नहीं, हर चीज़ के बारे में होता रहता है। मोर ओवर इन अवर सोसाइटी विच इज नॉट टू मच रिसर्च ओरिएंटेड एंड नॉट टेकिंग विल टाइम टू गेट मैच्योर, कस्टमर्स आर नॉट वेरी लिटरेट, नॉट वेरी साइंटिस्ट माइंड, यस एनीबडी, क्या लगेगा आपको जब अगर ऐसा हो? सबसे पहले तो सेल्समैन को आप बुरा भला सोचेंगे कि यार बहुत खराब आदमी था, वो तो ऐसा बोला था, ये तो ऐसा बोला था, अच्छा ये तो बताया ही नहीं कि ऐसा भी हो जाएगा इसमें, ऐसा ही आता है ना दिमाग में, यही सब आइडिया आते हैं। एंड यू टेक ए हैवी मेंटल कॉस्ट टू मैनेज दिस सिचुएशन। लेकिन इसी का एक दूसरा सोच के देखो, अगर उस सेल्समैन ने 3 या 4 पॉइंट जो नेगेटिव थे वो भी आपको बता दिए होते तो आपकी फीलिंग अलग होती, रादर आप पहले से तैयार होते मेंटली और उसी हिसाब से मैनेज कर रहे होते कि यार इस मशीन को यूज करने में 5 ये फायदे हैं लेकिन 2 ये नेगेटिव पॉइंट भी हो सकते हैं, तो मुझे थोड़ी सावधानी रखनी पड़ेगी, और फिर भी अगर नेगेटिव आ जाता है तो यू आर नॉट फीलिंग सो मच डिस्टर्बेंस इन योर माइंड, याद आप पहले से एक्सेप्ट करके तैयार मैनेज हो गए, इतना तो आना ही था। सो दिस इज बस इज द डिफरेंस व्हेन वी रिप्रेजेंट द डेटा इन ए मीनिंगफुल एस्पेक्ट। सो प्रेजेंटेशन का दूसरा पार्ट यही कहता है, मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा जिससे व्हेन इन्वेस्टिगेटर में ओमिट द डेटा विच इज नॉट सपोर्टेड टू द रिसर्च हाइपोथेसिस। यही टेंडेंसी है कि मुझे तो अपना हाइपोथेसिस प्रूव करना है, जो मैंने टेंटेटिव आंसर बनाया उसको मुझे हर हालत में प्रूव करना है, इसलिए मैं डेटा के साथ काम का डेटा लेता हूँ, बाकी डेटा जो मुझे सपोर्ट नहीं कर रहा उसको ओमिट कर देता हूँ, छोड़ देता हूँ, एंड दैट इज कमिंग इनटू द कैटेगरी ऑफ मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा, इट इज नॉट रिकमेंडेड। अगेन हम कह रहे हैं कि डेटा मे बी फैब्रिकेटेड इन केस ऑफ सम डेटा वर लॉस्ट, यू सी ब्यूटिफिकेशन ऑफ द डेटा, नॉर्मलाइजिंग डेटा, कॉन्स्टिट्यूटिंग इस यूनिक डेटा विच विल बी सर्विंग यू ओनली। सो दिस इज द प्रॉब्लम दैट स्कॉलर्स फैब्रिकेट द डेटा, और जब फैब्रिकेशन की बात आएगी तो बिकॉज आई एम नॉट द रेस्पोंडेंट, एज ए रिसर्चर यू आर नॉट द रेस्पोंडेंट, यू कैन नॉट बी इक्वल टू द योर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट की जगह आप नहीं ले सकते, बिकॉज फैक्ट इज दिस दैट वी आर नॉट फोटो कॉपी टू ईच अदर, वी ऑल आर यूनिक। तो आप कितना एस्टिमेट करें, कितना भी अंदाज लगाएं, आपका रेस्पॉन्स आपका ये है, आपके सब्जेक्ट का रेस्पॉन्स वो कभी नहीं हो सकता। यू आर गेटिंग, दिस इज द सिनेरियो। सो इस सिनेरियो के हिसाब से इफ यू आर फैब्रिकेटिंग, इफ यू आर डेवलपिंग द डेटा, then certainly you are misrepresenting and getting involved in the unethical aspect of your research. और ये भी आप सोचते हो जो डेटा आपने बनाया है वो तकरीबन वही है जो सब्जेक्ट भी वही डेटा देता है, जबकि मैंने कहा सब्जेक्ट वो डेटा नहीं देता, सब्जेक्ट की फीलिंग आर अगेन यूनिक,
इन केस ऑफ ह्यूमन एक्सपेरिमेंट, दूसरे एक्सपेरिमेंट में भी ये हो सकता है, बिकॉज एवरी मोमेंट इज यूनिक. आपकी लेबोरेटरी के अंदर जो डेटा आना था वो आपके घर में बैठ के आपकी सोच से नहीं आ सकता है, बिकॉज योर एस्टिमेट इज ओनली एस्टिमेट, इट इज नेवर 100% इक्वलेंट टू द एक्चुअल डेटा. अगेन आई एम सेइंग, देयरफॉर दीज टू पॉइंट्स आर मूविंग टुवर्ड्स अनएथिकल प्रैक्टिस ऑफ मिसरिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा. बट इन दिस मैनर टू स्कोप ऑफ, अगर आप बना भी देंगे, कर भी देंगे, चलो आपकी थीसिस पूरी हो जाएगी, आपका आर्टिकल पूरा हो जाएगा, आपका एनालिसिस कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन इस सब करने में हुआ क्या कि रीडर को एक्चुअल चीज नहीं मिली. रीडर मिस द ओरिजिनल फाइंडिंग्स. रीडर को, ऑडियंस को, कॉमन पॉपुलेशन को जो सही चीज मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली, एंड ही इज हैविंग ए फॉल्स बेसिस ऑफ डिसीजन मेकिंग. उसको अपनी जिंदगी जीने के लिए जो आपने रिसर्च करके दी वो एक नकली रिसर्च आ गई, एक मीनिंगलेस, एक डायरेक्शनलेस, एक बेसलेस रिसर्च उसके पास पहुंच गई, एंड देयरफॉर ही विल बी आल्सो कमिटिंग एक्सीडेंट्स. फॉल्ट एरर रेट बढ़ेगा, एक्सीडेंट रेट बढ़ेगा, नॉन सेटिस्फेक्शन बढ़ेगा, ऑल दिस इज लिंक्ड देयर. सो प्लीज टेक केयर, वी हैव टू कीप ऑल दीज थिंग्स इन अवर माइंड. देन यू सी मिल्किंग द डेटा. एक डेटा को बार बार कई तरीके से करके देखना, ये फार्मूला, वो फार्मूला, इससे मेरा बात नहीं बनती था, दूसरा फार्मूला, वो स्ट्रेटेजी, जैसे हमने पिछली स्लाइड में देखा था कि हम इस उम्मीद में लग रहते हैं कि मेरे मतलब का ही निकल जाए, मेरा हाइपोथेसिस प्रूव हो जाए. सो दिस शुड नॉट बी डन. ड्रेजिंग ऑफ द डेटा शुड नॉट बी डन बाय अ रिसर्च स्कॉलर, बाय अ साइंटिस्ट, बिकॉज यू शुड फॉलो द ऑलरेडी डिक्लेयर्ड एंड एस्टेब्लिश statistical methods for that particular problem, for that particular variable. Otherwise, certainly you will be becoming a party of unethical behavior. कई बारी हम presentation करने के style में भी गड़बड़ करते हैं. Number में ना दिखा के percentage में दिखा दिया. Then on the basis of presentation, our percentage, our thinking is totally changed. Audience thinking is getting changed. For example, किसी race में दो ही आदमी दौड़ रहे हैं और आप कहें कि only two were there in a race and one person won the race. जब वन और दो की इस तरीके से नंबर में बात करते हैं तो हम कुछ और समझ रहे हैं कि दो के साथ ही मुकाबला था, लेकिन आप कहें कि 50% won the race, और 50% करके बोला, then it became a total different aspect. Percentage में जब बात की तो मैंने actual scenario hide हो गया and our explanation. तो audience के पास, जनरल पब्लिक के पास, आपकी रिसर्च के ऑडियंस के पास एक्चुअल रिपोर्ट नहीं हो रही. इट इज ए फैब्रिकेटेड रिपोर्ट, इट इज ए ट्विस्टेड रिपोर्ट. सो वी हैव टू कंट्रोल, वी हैव टू हैव मल्टीपल वे ऑफ प्रेजेंटिंग द थिंग्स. रिपोर्टिंग डिफरेंस व्हेन स्टैटिस्टिकल सिग्निफिकेंस इज नॉट रीच्ड. सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं आए फिर भी डिफरेंस बताना, फिर भी किसी तरीके से उसको शो करना. जैसे कि हम डेटा ग्राफ बनाने में यहाँ कर सकते हैं. यू सी व्हेन वी चेंज द वर्टिकल वाई एक्सिस वैल्यू, देन द लेंथ ऑफ दिस बार डायग्राम कैन बी चेंज, कैन बी मैनिपुलेटेड. सो बाय ट्विस्टिंग दीज वैल्यूज वी मेक ए डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ अवर ग्राफ एंड वी कंफ्यूज द ऑडियंस. दिस शुड नॉट बी डन. यहाँ इसके लिए एक और मैंने ऑडियो क्लिप डाला है, लेकिन उसका साउंड अभी यहाँ नहीं करेगा शेयर. सो आई विल बी गिविंग यू द लिंक. सो इन योर फ्री टाइम please try to observe these links. This will be really giving. ये YouTube पे आराम से अवेलेबल है. Only thing is that you are reaching to this well in time. अपने को ठीक से इसको बैठ के समझना है, देखना है. Misrepresentations of data. अब अगर information is there, I will be giving the link in this presentation and slide for your staring. Then you use this, try to hear this clip as well. Summary of the clip also this one, that we should not twist our axis, y-axis value or the x-axis values to change the shape of our bar diagram, our line diagram. Because on the basis of this axis, certainly we for our audience and our purpose is lost. Then again you see, it is very difficult to catch such type of misrepresentation because there is no high level of technology nowadays up to this time. For plagiarism we have developed, but manipulation in the data or ignorance of data is not possible. You know ke aapne kitna choda, kitna diya. Abhi
किसी जर्नल वाले को पता नहीं चलता कि आपके पास 1000 डाटा था लेकिन आपने उसमें से 700 यहाँ इंक्लूड किया है, उसको कैसे पता चलेगा कि आपके पास 1000 था? तो ये आपकी ईमानदारी, आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी पे आ जाता है। अभी ऐसा कोई फार्मूला, ऐसा कोई लॉ, ऐसा कोई सिस्टम नहीं बन पाया है, देयरफॉर इट इज गेटिंग प्रॉब्लमेटिक। सो देयरफॉर वी हैव टू हैव सच काइंड ऑफ थिंग। एनदर क्लिप इज आल्सो देयर, इफ इट इज पॉसिबल टू हियर प्लीज ट्राई टू हियर इट। आई विल बी गिविंग द लिंक जस्ट अ मिनट। I'm going to look at some of the main ways. Okay, this clip also will be shared with you and it is available on the youtube.com easily. So it is also talking about the manipulation in data, misrepresentation of data. The main ways that we often see. Now you see outcome of the selective reporting may be there in case of, you see these major three outcomes of our unethical on the part of selective reporting or misrepresentation of the data. कि सबसे पहला नुकसान तो ये आपकी क्रेडिबिलिटी खराब करता है एज ए रिसर्चर, एज ए साइंटिस्ट। अगर एक बार दो बार आपने ये काम कर दिया है तो आपके बाकी के, जैसे मैंने कहा ना, काट की हंडिया बार बार नहीं चढ़ती, तो आप मार्केट में से, रिसर्च मार्केट में से आपकी वैल्यू खत्म, योर क्रेडिबिलिटी, कि आपके जो फाइंडिंग्स हैं दे आर नॉट रिलायबल, दे कैन नॉट बी यूटिलाइज फॉर द बेटरमेंट ऑफ द ह्यूमन लाइफ, दे कैन नॉट बी पब्लिश ऑन द जर्नल। सो दिस टाइप ऑफ बैकलिस्ट आस्पेक्ट कैन बी अपीयर। तो अगर वो पकड़ा जाता है, अगर वो डिस्कशन में आ जाता है, और साथ के साथ आपके अकेले अपनी रिसर्चर की नहीं, रादर आपके सब्जेक्ट को भी नुकसान पहुंचाता है कि इस सब्जेक्ट की नॉलेज कुछ नहीं बढ़ रही है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं साइकोलॉजी में ऐसा करता हूँ, आप कंप्यूटर साइंस में ऐसा करते हो, तो कुल मिलाकर तो कंप्यूटर साइंस का ही नुकसान हो रहा है ना। कंप्यूटर साइंस इज गोइंग डाउन, वेयर एज योर रेस्पॉन्सिबिलिटी बींग द मेंबर ऑफ दैट कम्युनिटी इज टू अपग्रेड इट, टू इम्प्रूव इट। सो प्लीज डोंट डू हार्म टू योर फील्ड। उसी फील्ड में तो हमने ब्रेड एंड बटर कमाना है, उसी से वो तो हमारी पूजा है, वो तो हमारा, जैसे कहेंगे, मातृभूमि टाइप हो गया, फील्ड हो गया। सो वी शुड नॉट मेक हार्म बाय हैविंग दिस टाइप ऑफ अनएथिकल सिलेक्टिव रिपोर्टिंग और मिसरिप्रेजेंटेशन ऑफ द डेटा टू अवर सब्जेक्ट और द नॉलेज मे अल्टीमेटली रिस्क द वेलबींग एंड सेफ्टी ऑफ द ऑडियंस मेंबर ऑफ द जर्नल। के लिए हम रिसर्च कर रहे हैं, कर तो रहे हैं समाज के लिए ना, छोटे बड़े, बच्चों के लिए, बूढ़े के लिए, सबके लिए, जानवर के लिए, जिसके लिए भी कर रहे हैं, संसार के लिए। तो अल्टीमेटली हम उन्हीं को नुकसान पहुंचा रहे हैं, बिकॉज वो आपकी फॉल्स, आपकी मिसलीडिंग ऑडियंस, मिसलीडिंग फाइंडिंग्स को लेके डिसीजन लेंगे, बिहेवियर करेंगे, एंड देन दे विल बी डेवलपिंग टू द पार्टी ऑफ एरर और द एक्सीडेंट। एंग्जाइटी बढ़ेगा, फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगा, एंड अल्टीमेटली मनी का भी लॉस होगा, टाइम का भी लॉस होगा। सो आप बहुत बड़ा नुकसान करते हैं। सो प्लीज डोंट, आपका मतलब सिर्फ यहाँ से इंडिविजुअली आपका नहीं है, साइंटिफिक और साइंटिस्ट कम्युनिटी, दे शुड नॉट इन्वॉल्व इन अनएथिकल प्रैक्टिसेस ऑफ एनी काइंड इंक्लूडिंग द सिलेक्टिव रिपोर्टिंग एंड मिसरिप्रेजेंटेशन ऑफ द डेटा। अदरवाइज सर्टेनली ऑडियंस इज वेरी इनोसेंट पर्सन, दे मैंने पहली स्लाइड में बताया, वो आपको मान के चल रहे हैं कि आप बहुत सिंसियर आदमी हैं, बहुत इंटेलेक्चुअल आदमी हैं, और बहुत ही सही साइंटिफिक तरीके से आपने हमें फाइंडिंग निकाल के दिए हैं। वी शुड फॉलो दिस। जैसे अभी हम वैक्सीन लगवाने जा रहे हैं, कोरोना की वैक्सीन, वो वैक्सीन और मैनी अदर वैक्सीन आ गई हैं, उन पर डाउट कभी आता है कभी जाता है, तो लेकिन हमारा विश्वास उसी लिए बढ़ रहा है ना कि साइंटिस्ट लोगों ने बनाया, जिम्मेवारी से बनाया है, इसको अच्छे से क्लिनिकल ट्रायल लिया होगा, एंड इट इज हैविंग हायर परसेंटेज ऑफ contribution to control the corona type of virus. It is happening in our life, in our daily basis. General public ka nuksan na kare. Can have a negative influence on the future research also. Kyunki future research bhi aapki kyun research ke base mein, usi link mein, usi loop mein, usi continuation mein aayegi. Agar aapki research hi misleading hai, not proper hai, poor data ke saath hai, selective data ke saath hai, then certainly agle researcher ke paas to koi rasta hi nahi hai. He will be developing the wrong hypothesis. He will be following the wrong way of doing the research, and certainly he or she will be committing the mistakes. कौन इसको सही कर सकता है?
ये सारी इस तरह की गलतियां जो होंगी और इन सब की इनको इम्प्रूवमेंट, क्योंकि अल्टीमेटली चीजें तो हो रही हैं, हमें है कि उसका सॉल्यूशन क्या निकाला जाए, उनको कंट्रोल कैसे किया जाए, उसके लिए सबसे पहले आते हैं सीनियर्स, द गाइड, द मेंटर्स, उनको, क्योंकि रिसर्च में ज़्यादातर यही सीरीज चल रही है, आप रिसर्च में फुल फ्लैश आने से पहले पहले किसी गाइड के साथ काम करते हैं, किसी सीनियर के साथ काम करते हैं, यूनिवर्सिटी में या ऑफिस में या लेबोरेटरी में, कहीं ना कहीं. सो इट इज़ द रेस्पॉन्सिबिलिटी टू गेट ट्रेंड, अपडेटेड एंड ऑनेस्ट, रेस्पॉन्सिबल ऑफ द गाइड, रिसर्चर, मेंटर्स. दिस वुड बी वेरी वेरी मीनिंगफुल एंड रेस्पॉन्सिबल. दे कैन कंट्रोल इट if they are honest enough, if they are desirous, and if they understand the importance of maintaining the authenticity of data, the reporting of the original data in favor of the welfare of the audience, user. User ki sense mein aaj ki sab kuch ho raha hai, to hamare bhi users hain. Hamari research, aaj ki date mein hamari research bhi ek product ki tarah hai. So therefore, our product should be also very meaningful. Departmental head can also control, because they can have the policies as well at the university level. They can also mentor the faculty as well as researchers, being the senior person in the series. Then some code of professionals are also there nowadays. Har institution mein, har office mein code ki list banayi jati, professional codes. Kya karna aur kya nahi karna, which is recommended and which is not. So for research ke liye bhi code of conduct hai. Or every journal is now having code of conduct. Ki aap गलत चीज़ों को हमें नहीं देंगे, बिकॉज वी आर नॉट नोइंग, यू आर रेस्पॉन्सिबल. सो इफ समवेयर सम टाइम एट सम प्लेस इट इज बीइंग डिटेक्टेड, देन यू विल बी रेस्पॉन्सिबल. इसी के लिए वो कॉपीराइट फॉर्म और बहुत कुछ चीज़ें लीगल एस्पेक्ट में फिलअप भी करवाते हैं. सो वी शुड बी वेरी फेयर, वी शुड बी फेयर टुवर्ड्स द इंडिविजुअल्स इन टीम ऑफ द रिसर्च. छोटा है, जूनियर है, सीनियर है, जिसका भी जहाँ जो प्लेस है उसको ड्यू उसका ऑथरशिप मिले, क्रेडिट मिले. एंड साइटेशन है तो साइटेशन ठीक से करें और डेटा को ठीक से रिप्रेजेंट करें, जितना जो जैसे आया, बिकॉज एक्चुअल स्पीकिंग समथिंग वो तो बेचारा बता रहा, आपको सच्चाई आ रहा है, उस सच्चाई को देखते हुए आप मैनेज करना है, चीज़ों के सॉल्यूशन निकालना है. और साइंटिस्ट मैनिपुलेटिव होके सेलेक्टिव रिपोर्टिंग कर दे तो सच्चाई तो गायब हो गई. सो देर विल बी नो एक्चुअल डिजायर्ड सॉल्यूशंस. देन एस्टेब्लिश गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशन. आज की डेट में गवर्नमेंट लेवल पे भी आ गया है, बिकॉज रिसर्च आर एंड डी हर कंट्री में इम्प्रूव किया जा रहा है, बिकॉज रिसर्च इज द लाइफ लाइन ऑफ ए क्वालिटी लाइफ, स्टैंडर्ड लाइफ. देयरफॉर गवर्नमेंट इज ऑल्सो डेवलपिंग बाय यूटिलाइजिंग मैनी ऑफ द एजेंसीज, मैनी पॉलिसीज, मैनी रूल्स एंड रेगुलेशन, लीगलाइजिंग ऑफ द रिसर्च वर्क. टू समराइज दिस टूडे टॉक, वी कैन अगेन से the readers cannot assess the validity because they are innocent person, they are far away, wo field mein nahi gaye hain, unke paas computer mein aapka data nahi hai, data aapke paas hai, unko to jo aapne picture dikha di wo hi dikhegi. So the picture is original or false, you know better. So it is always recommended to share the actual findings, whatever it these are, negative or positive. I just mentioned in during this presentation that negative results, non-favorable results are also results. They are also useful. जैसे मैंने कहा yes के साथ अगर कभी कभी no भी बोलते हो तो आपकी yes की quality improve होती है. हर चीज 100 काम yes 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 तो आपके 100 काम भी बिगड़ गए. कभी आप 4 काम के लिए no कहते हो तो इसका मतलब आप 95 काम ठीक करना चाहते हो. Like this, negative findings are also supposed to be systematically represented. आप बताएंगे कि इस डेटा के बेस पे ये नेगेटिव फाइंडिंग्स मिलते हैं, तो वी हैव टू वार्न अवर सेल्फ, वी हैव टू मैनेज अवर रिसोर्सिस सो दैट वी कैन बी नॉट हैविंग एनी एक्सीडेंट एंड एनी एरर रेट ऑन हायर साइड बिकॉज ऑफ दिस नेगेटिव एस्पेक्ट ऑफ द डेटा और नेगेटिव फाइंडिंग्स. सो वी हैव टू रिपोर्ट ऑनेस्टली टू कंट्रोल दिस सेलेक्टिव रिपोर्टिंग और द मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ द डेटा एंड देन एंश्योरिंग द इंटीग्रिटी ऑफ द डेटा. Improve the credibility of the system, credibility of the person, credibility of the organization, and overall credibility of the research. Research per se, लोगों का विश्वास. Research का मतलब लोग research का मतलब positive. लोग उसको use करें अपनी daily life में. तो ये तभी आएगा जब आप अच्छी quality की research करके देंगे. और वो अच्छी quality की research आएगी
ऑन द बेसिस ऑफ डेटा, डेटा इज द बेसिक यूनिट, डेटा के बेस पे इंफॉर्मेशन और इंफॉर्मेशन के बेस पे नॉलेज यू आर क्रिएटिंग. सो यू शुड बी वेरी ऑनेस्ट डीलिंग विद डेटा. डोंट मैनिपुलेट, डोंट हाइड, डोंट मिसरिप्रेजेंटेड द डेटा. इफ यू आर वेरी ऑनेस्ट टू योर सब्जेक्ट, टू योर लाइफ, टू योर सोसाइटी एंड ग्लोब एज ए होल, काइंड ऑफ थिंग यू हैव टू स्टॉप. These are some references from where some points have been utilized in this presentation also. And also I would like to you to read all this one. खाली टाइम में से पढ़ें और ज़रा डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगा. बहुत रिसर्चर्स लोगों ने, प्रोफेसर्स लोगों ने लिखा हुआ काफ़ी कुछ. एंड आई सो आई विल एड ऑल दिस थ्री वीडियो क्लिप लिंक ताकि आपका टाइम कंज्यूम ना हो, आप सीधे जाके उस क्लिप को देखें. वो आठ आठ नौ नौ दस दस मिनट की क्लिप हैं. तो यू विल बी थॉरली अंडरस्टैंडिंग द रिलेवेंस ऑफ नॉट बींग सेलेक्टिव in the reporting of the data and misrepresentation of the data should be avoided. With this word I end my this presentation. I think time is also there, you must be having any query, any thought is coming to your mind. Baatein to bahut hain, but just is this one of this representation or this presentation of today's talk. Yes, please. Any queries coming to your mind? Now, at least some minute we can use. Because research is always a very, very interesting field. आप इस लेवल तक आ गए हैं तो you are very responsible. I must congratulate to all of you who are involved in it. Because research is again the basis of our quality life. पहले के लोगों ने research करा तभी आज इतना अच्छा जीवन जी पा रहे हैं. हर field में medical, our day to day life, in our kitchen, in our drawing room, in our companies, everywhere. We are getting the things for our life on the basis of research, and it is a continuous phenomenon. We have to improve that one. So I must congratulate to all of you being the research academic fraternity. So friends, please, any query, presentation will be shared with you by the institute. I think there is no query, sir. Thank you so much, sir. It was really very wonderful and informative session. We really enjoyed a lot. Thank you so much, sir. Thank you, madam. So nice of you. Thanks to all the participants sparing your time, because research is again a very significant part of our life. In our country, we have to improve it, and we should be again as per this FDP, which is happening on the ethical aspect of the research. Certainly, we should be very ethical. We are under pressure, we know, and we are also with the limited resources in our country because so much money, so much training is not there. But nowadays, because of the network, because of the many information technology, we are connected to all over the world and we can discuss whenever there is doubt. Please go with the genuine things. Thanks to all of you. Thanks to Thank all you of so you. Thank you so much. Namaskar. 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 Now, at the end of the session, on the behalf of BMU, I thanks to all the delegates present here. Have a good day and stay connected with us. Thank you.